वेलकम टू इलेक्ट्रिकल फैक्ट। आज का हमारा टॉपिक ड्यूअल स्टार्टर के ऊपर है कि ड्यूअल स्टार्टर क्यों अपने आप स्ट्रिप हो जाता है एक 10 सेकंड 20 सेकंड बाद मोटर चालू करने के बाद। तो इसके मेनली दो रीज़न है। पहला रीज़न है अगर आपका वोल्टेज कम है तो, और दूसरा है इनके बीच में जो रिले और मैग्नेट के बीच में जो कॉन्ट्रैक्ट होता है, ये कॉन्ट्रैक्ट अगर ख़राब होता है तो बार बार बंद चालू होने की वजह से इनके बीच में एक ब्लैक लेयर बन जाती है। अगर ये प्रॉपर टच नहीं होता तो ट्रिप होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। तो इसको अच्छे से साफ़ करना पड़ेगा। अगर आपके पास पॉलिश पेपर है तो ठीक है, नहीं तो आप किसी पत्थर से भी घिस सकते हो। इसको घिस के अच्छे से प्रॉपर बिठाते हैं तो आपका काम हो सकता है। और बाद में पूरे नट अच्छे से टाइट करते हैं तो लूज़ कॉन्टैक्ट कहीं पर भी नहीं रहेगा। तो वीडियो देखते रहिए, और वीडियो अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक करना ना भूलिए। तो देखते रहिए।